अटल सेतु विकसित भारत की तस्वीर है। देखेगा, घबराना नहीं। और 18,000 करोड़ की लागत से बने देश के सबसे बड़े ब्रिज में दरारें पड़ने से हड़कंप मच गया है। इसका उद्घाटन अभी 6 महीने पहले ही हुआ था। मुंबई को नवी मुंबई से जोड़ने वाली अटल सेतु का शुभारंभ 12 जनवरी को प्रधानमंत्री मोदी ने किया था। क्या बात कर रहे हैं? अटल सेतु इसी भावना का प्रतिबिंब है। विकसित भारत कैसा होने वाला है उसकी एक झलक है। आज जो कोई अटल सेतु को देख रहा है वो गौरव से भर उठता है। वाह मोदी जी, वाह वाह।